हिमाचल के मशहूर लमन बैंड के गायक अभिषेक बिष्ट भाजपा को छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। अभिषेक बिष्ट कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करने कांग्रेस के प्रत्याशी आश्रय शर्मा के घर पहुंचे और सदस्यता ग्रहण की और साथ ही पार्टी के प्रति अपनी आस्था जताई। आश्रय शर्मा ने कांग्रेस का पटका पहना कर गायक अभिषेक बिष्ट का पार्टी में स्वागत किया। आपको बता दें, अभिषेक बिष्ट मूलतः मंडी शहर के भगवान मोहल्ला के रहने वाले हैं और हिमाचल प्रदेश के जाने माने गायक हैं। शिव कैलाशों के वासी धौलीधारों के राजा गाना इन्होंने ही गाया है, जो कि न सिर्फ देश में बल्कि वर्ल्ड फेमस हो चुका है। शंकर संकट हरना, शिव कैलाशों के वासी धौलीधारों के राजा, शंकर संकट हरना। काली घगरी ले आया सो है, काली घगरी ले आया, काली घगरी ले आया हो। यूट्यूब पर इन्होंने लमन बैंड के नाम से अपना चैनल बनाया, जिसके साथ लाखों लोग जुड़े हैं। अभिषेक बिष्ट ने कहा कि भाजपा में युवाओं को मान सम्मान नहीं मिल रहा था, जिस कारण उन्होंने भाजपा को छोड़कर कांग्रेस पार्टी का हाथ थामा है। अभिषेक ने कहा कि मंडी से कांग्रेस के आश्रय शर्मा के रूप में एक युवा प्रत्याशी को चुनाव में उतारा है, जिससे युवाओं में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि आश्रय काफी सरल स्वभाव के व्यक्ति हैं और उन्हें आश्रय से मिलकर काफी अच्छा लगा। काफ़ी समय से भाजपा से जुड़ने के बाद मेरा परिवार भी भाजपा से जुड़ा रहा है, लेकिन आज ये जो मैंने डिसीजन लिया है, ये बहुत सोच समझ के और एक लंबे अंतराल के बाद लिया है, वो मैं आपसे जल्दी कुछ समय बाद बताऊंगा। वो मेरे पर्सनल रीजंस हैं। एक जो सम्मान होता है, जो हर इंसान चाहता है उसे मिले, जो आई थिंक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारी ज़िंदगी में, हिमाचल के लोगों के लिए खासकर, वो थोड़ा हमें इस तरफ, जब से ये नई सरकार बनी है हमारी भाजपा की, तब से ये चीज़ें गायब होती दिखी। तो वो एक बहुत बड़ा ये मुद्दा जो रहा, ये है कि मैं आज आश्रय भाई के साथ आके जुड़ा हूँ। एक युवा हैं, हमारे मंडी से हैं, और एक युवा जो एक युवा की बात को बेहतर समझ सकता है, मुझे लगता है और शायद ही कोई समझे, तो इस वजह से आज मैं यहाँ पे इनके साथ आके जुड़ा हूँ। पोल स्टार हिमाचल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही प्रदेश से जुड़ी ताज़ा जानकारी और रोचक कार्यक्रमों के लिए घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाएं।